दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा सीलिंग फैन सेफ्टी से कैसे ओपन करें। जो आजकल सीलिंग फैन चल रहे हैं, अगर उस पर थोड़ी हम ताकत दे देते हैं तो ये टूट जाते हैं, ऊपर से भी टूट जाते हैं, कई बार नीचे से भी टूट जाते हैं। तो आज आपको मैं एक ऐसा तरीका बताने वाला हूँ सीलिंग फैन को ओपन करने का। तो आप वीडियो के अंदर पूरा देखें ताकि आपको कुछ नॉलेज मिल सके और आप भी इस तरह से बना सकते हो। तो इस वीडियो में आपको यही बताऊँगा मैं कि सीलिंग फैन अगर टाइट होता है कई बार तो किस तरह से उसे ओपन करना होता है। तो सबसे पहले तो हमको इस तरह का एक सिस्टम बनाना है, तो मैंने बना रखा है। तो ये कपलिंग मैंने यहाँ पर जोड़ी है दोस्तों। ये समर्सिबल जो सिंगल फेस मोटर होता है उसके पंप में लगती है, तो मैंने इसकी 2 छेद निकाल दिए हैं और एक छेद यहाँ से नीचे की ओर निकाला है जो सीलिंग फैन की सॉकेट में कनेक्ट हो जाता है। तो इसमें इस तरह से लगाना होता है और फिर इस तरह से सपोर्ट लगाना होता है दोनों साइड में। अगर जो सीलिंग फैन टाइट होते हैं उन्हीं को खोलने के लिए है दोस्तों। कई बार ऊपर का पलड़ है वो भी टाइट होता है और नीचे वाला भी बहुत टाइट होता है। तो इस तरह से हम घुमाते हैं इसको, तो उसमें क्या होगा दोस्तों, जो ऊपर का पलड़ है वो नीचे वाला पलड़ नीचे की ओर आएगा और ऊपर वाला ऊपर की ओर निकल जाएगा। जैसे हम टाइट किया तो अभी ऊपर वाला निकला है, तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये ऊपर वाला निकल गया, तो इसको हम एक बार निकाल लेते हैं और मैं इसको निकाल देता हूँ, ऊपर वाले पलड़ को निकाल देता हूँ। तो ये निकल चुका है। अब रही बात दूसरों नीचे वाले की, तो नीचे वाला भी किस तरह से निकालना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो अभी ये नीचे वाला टाइट है तो इसको फिर से लगाना है। इसको उसी तरीके से लगा देना है दोस्तों। जो टाइट होते हैं उन्हीं को निकालने के लिए मैंने ये बनाया है, अदरवाइज तो ऐसे खुल जाते हैं। तो अब इसको ऊपर की ओर खींचना है दोस्तों। उल्टा घुमाएंगे तो ये बोल्ट है ऊपर की ओर जाएगा, तो ये धीरे धीरे निकलना लग जाएगा। जैसे हम घुमाते रहेंगे ये निकलता रहेगा। तो इस तरह से आसानी से ये निकल जाता है और नीचे हाथ रखना होता है ताकि ये नीचे ना गिरे। तो दोस्तों इस तरह से मैं निकालता हूँ। अगर टाइट सीलिंग फैन आता है तो आप भी इस तरह से बना लीजिए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए